बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज हम पढ़ेंगे किताब दुरुस्त लुगत अरबिया PDF के ऊपर पेज नंबर 58। जी जन्नत साहब पढ़ें। جمیل اور خوبصورت ہے، میرا گھر خوبصورت ہے، فی ہے اس میں حدیقت باغ ہے صغیرت چھوٹا، اس میں چھوٹا سا گارڈن ہے، حاضر یہ غرفت یہ میرا کمرہ ہے، فی ہے اس میں نافذت کھڑکی ہے کبیرت بڑی، اس میں بڑی کھڑکی ہے، و مروحت جمیلت اور اس میں خوبصورت فین ہے، حاضر سریری یہ میری چارپائی ہے، وہذا اور یہ کرسی میری کرسی ہے، وہذا اور یہ مکتبی اور یہ میری سر یہ مکتب سر لائبریری بھی ہوتا ہے اور مطلب ٹیبل بھی، وہ مکتبہ ہوتا ہے، یہ اس میں گولتان ہی پائی جاتی ہے، اس مکتب میں یہ میز کو کہتے ہیں، جی سر، اور یہ میری میز ہے، ساتھ ہی میری گھڑی و قلمی اور میری قلم و کتابی اور میری کتاب علی المکتب میز پر ہے، حقیبتی اور میرا بستہ تحت المکتبی میز کے پیچھے ہے، نیچے ہے، ٹھیک، نیچے ہے، نیچے نافذت کھڑکی غرفتی نافذت کھڑکی غرفتی میرے کمرے کی مفتوحہ کھلی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ فی ہی ہے، یہ مذکر الفاظ کے لیے لگتا ہے اور فی ہا مونس الفاظ کے لیے لگتا ہے، آگے غرفتو کمرہ ہے آخری میرے بھائی کا، یہ میرے بھائی کا کمرہ ہے، وہ دل کا اور وہ غرفتو کمرہ ہے آخری میری بہن کا اور وہ میری بہن کا کمرہ ہے، غرفتو کمرہ آخری میرے بھائی کا کبیرتن بڑا ہے، میرے بھائی کا کمرہ بڑا ہے، وہ غرفتو اور کمرہ آخری بہن کا میری بہن کا صغیرتن چھوٹا ہے اور میری بہن کا کمرہ چھوٹا ہے، غرفتو کمرہ بھائی کا امام میرے بھائی کا کمرہ میرے کمرے کے سامنے ہے، غرفت اور کمرہ اختی میری بہن کا امام المطبخ اور میری بہن کا کمرہ کچن کے سامنے ہے، لی اخو میرا بھائی واحد میرا ایک بھائی ہے، اسمہ اس کا نام اسامہ اسامہ ہے، ملک اختی اور میری بہن واحدہ تو ایک اور میری ایک بہن ہے، اسمہا اور اس کا نام سواد سواد ہے، ابھی ابو جان و امی اور امی جان فی تلک الغرفت کبیرت، امی اور ابو اور امی جان بڑے کمرے میں، وہ بڑے کمرے میں ہیں، وہ بڑے کمرے میں، انا میں احب محبت کرتی ہوں ابھی و امی، میں امی اور ابو سے محبت کرتی ہوں، واو ہیپو اور محبت کرتی ہوں، اخی بھائی واو اخی اور بہن اور اپنی بہن اور بھائی سے محبت کرتی ہوں، چلو ٹھیک ہے، آگے تمرین ہے، مشقیں اقرا وقت پڑھو اور لکھو، تین جملے جو ہے سب آپ پڑھیں، زویا جی سر، تین جملے آپ پڑھیں، اقرا وقت پڑھیے اور لکھیے، من فی حاضر بیتی کون ہے اس گھر میں، فی ہی حامد اس میں حامد ہے، ماذا فی الحقیبہ بیگ میں کیا ہے، فی ہا کتابی وقلمی ودفتری اس میں کتاب ہے اور میری کتاب ہے، میرا قلم ہے اور میری کاپی ہے، میرا رجسٹر ہے، ٹھیک ہے، جی جنت آگے آپ پڑھ لیں، منفی من فی سیارہ تو گاڑی میں کون ہے، فی ہا اس میں ابھی ابو جان و امی اور امی جان و اخی اور بھائی و اختی اور میری بہن،
इसमें मेरी अम्मी और अब्बू, मेरी अम्मी अब्बू और अम्मी और भाई और बहन है। मन फिल मस्जिदुल जामियतुल आने, मन फिल मस्जिदी, मन कौन फिल मस्जिदी जामिया यूनिवर्सिटी के मस्जिद में। अल आन सर, इसका मैंने बी होता है ना, अल आन। अभी मन फिल मस्जिदिल मस्जिदिल जामियाती अल आन, अभी मस्जिद की यूनिवर्सिटी में कौन है? अभी मस्जिद, अभी जाम मस्जिद की और यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी के की मस्जिद मस्जिद में में कौन कौन है। है? ठीक, जी सर। माफी ही अहद, माफी ही इसमें अहद। सर अहद न्यू यहाँ एक आएगा, क्या माँ का आएगा? मतलब है नहीं, अहद है, माँ नाम का है। मतलब है नहीं, एक भी नहीं है। माफी अहदुन, एक भी नहीं है बंदा, यानी कोई भी नहीं है, एक सर बंदा भी यहाँ नहीं। अगर माँ मतलब के स्टार्ट में आ जाए तो ये आज नहीं, ये इसमें आज आपने उसका इसका मतलब नया मतलब सीखा है ना, पहले आपने माँ का मतलब सीखा था क्या, ठीक है, आज आपने इसका सीखा है मतलब नहीं। तो माफी ही अहदुन, एक भी नहीं है, ठीक है, यानी कोई बंदा ही नहीं है मस्जिद में, बिल्कुल खाली है जी। सर। मन फी हाजिही, फी मे हाजिही गुरफती, कमरे में कौन है? फीहा इसमें अलमदीरु प्रिंसिपल है, ठीक है जी, इसमें प्रिंसिपल है। आगे इकरा पढ़ो, तीन जुमले जो है सब आप पढ़ें। अहिब्बु अबी व उम्मी, मैं मोहब्बत करती हूँ अपने वालिद से और अपनी वालदा से। उहिब्बु अखी व उख्ती, मैं मोहब्बत करती हूँ अपने भाई से और अपनी बहन से। उहिब्बु जमीली, मैं मोहब्बत करती हूँ अपने दोस्त से। ठीक है जी, जी जनत। उहिब्बु, मैं मोहब्बत करती हूँ उस्ताद से, अपने उस्ताद से। अहिब्बुल्लाह, मैं अपने अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ। अहिब्बुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करती हूँ। अहिब्बुल लुगत अरबियत, मैं अरबी जुबान से मोहब्बत करती हूँ। अच्छा, यहाँ पे चलो एक चीज़ देख लें कि ये जो लफ्ज़ है ना ओहिबू, ये इसको हम कहते हैं मफ़ूल बिही, यानी कि मफ़ूल बिही वो होता है जिसके ऐसा जो उसके बाद जो लफ्ज़ होता है। खैर इसके छोड़े इसको तफसील में, वैसे बस में ये होता है कि अगले लफ्ज़ पे हम हमेशा लगाते हैं, फतह लगाते हैं। तो खैर अब इसको छोड़ें, फिर आगे चलते हैं। दसानी अशरा बारहवा सबक है, तो ये आप पढ़ना शुरू कर दें। ठहरे में देखता हूँ, जोया साहब आप पढ़ना शुरू कर दें से। कैफ हालुकी या बिंतु, आपका क्या हाल है ए लड़की? ए बेटी, आपका क्या हाल है? ए लड़की, आपका क्या हाल है? ए लड़की, आपका क्या हाल है? अना बिखैरिन वल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ। और तमाम तारीफात अल्लाह के लिए हैं। मिन अइना अंती, और आप कहाँ से हैं? अना मिन सूर्या, मैं शाम से हूँ। मसमुकी, आपका नाम क्या है? इस्मी आमना, मेरा नाम आमना है। अइना अब्बूकी, आपके वालिद कहाँ से हैं? अभी हुना फिल आईना वो कि मदीनतिल आपके वालिद मुनव्वरा, कहाँ हैं? वालिद कहाँ है? अच्छा, आपके अब्बू में आपके वालिद कहाँ कहाँ है? अभी हुना फिल मदीनतिल मुनव्वरा, मेरे वालिद मदीनतुल मुनव्वरा में है। मेरे अब्बू यहाँ मदीनतुल मुनव्वरा में मेरे वो यहाँ मदीनतुल मुनव्वरा में है। हुआ मुफ्तिशन फिल मदरसते सानविया, मुफ्तिशन मुफ्ती मुफ्ती शुन कहते हैं इंस्पेक्टर को, वो इस सेकेंडरी स्कूल में इंस्पेक्टर है, यदि उसके वो चेक कर चेकिंग वगैरह का कोई सेकेंडरी स्कूल में जी।
अच्छा ठीक है, समझ आई। उसकी चेकिंग वगैरह का कोई सिस्टम है? वो सेकेंडरी स्कूल में इंस्पेक्टर हैं। ठीक। वाइना उम्मकी और आपकी वालदा कहाँ हैं? ही आइजन होना वो भी इसी तरह यही है। ही कबीबतुन फी मुस्तशफा विलादा वो डॉक्टर हैं। इसको क्या कहते हैं जब बच्चे पैदा होते हैं हॉस्पिटल को, इसकी जो क्या लॉज होता है वो? हाँ वही जो भी है ना, गाइना। हाँ वो गाइना की हॉस्पिटल में डॉक्टर हैं। वमन हाजिल फतातुल लती माँ की और आपके साथ ये लड़की जवान लड़की कौन है? अहिया उख्तु की क्या ये आपकी बहन है? ला ये बिंतु अम्मी नहीं ये मेरे चचा की बेटी है। माँ इस्मुहा इसका नाम क्या है? मस्मुहा। मस्मुहा इसका नाम क्या है या उसका? हाँ उस लड़की का क्या नाम है, यानी कि इस्मुहा फातिमा, उसका नाम फातिमा है। ठीक अहिया जमीलतु की क्या ये आपकी दोस्त है? जी आगे जो है जनत आपने। ला नहीं आना मैं फिल मदरसती मुतवस्सित मैं जो है वो आप फिल इंटरमीडिएट स्कूल में मदरसती हूँ, इंटरमीडिएट स्कूल में हूँ। मैं इंटरमीडिएट स्कूल में हूँ वाहिया और ये फिल मदरसती सानविया तो और ये सेकेंडरी स्कूल में है। हालांकि उक्ता हालांकि उक्ता क्या ये उख्तुन कि क्या आपकी बहन है? हालांकि क्या ये आपकी बहन है? ये नहीं, क्या आपकी बहन है वैसे पूछे वो। क्या आपकी बहन है? ला नहीं माली उक्तुन नहीं ये मेरी बहन नहीं है। ये का जिक्र नहीं है हालांकि इसमें, ये का जिक्र नहीं है। वैसे मैं आपसे पूछता हूँ ना कि क्या आपकी कोई बहन है, आप आगे से कह देती है नहीं मेरी कोई बहन नहीं है, तो ये वो बात हो रही है। आ लाकी उख्तुन क्या आपकी कोई बहन है, ला माली उख्तिन नहीं मेरी कोई बहन नहीं है। नहीं मेरी कोई बहन नहीं है। हालांकि आपको अपुन क्या आपका कोई भाई है? नाम जी हाँ लियाहू कबीर कबीर जी हाँ मेरा बड़ा भाई जी हाँ मेरा सर यहाँ मेरा नहीं आएगा, हाँ यहाँ भी नहीं आएगा। नाम जी हाँ मेरा बड़ा भाई है। सर वही पूछा ना कि ली आया ना तो ली मेरा उम्र भी माल ही आया था वो। देखिए आप क्या तो गलती नाम करती है, बड़ा आप भाई है। ये लगा लेती, ये नहीं लगाना आपने। नाम ली जी हाँ मेरा भाई है, मेरा एक बड़ा भाई है। जी सर मेरा बड़ा भाई है। जी हाँ मेरा बड़ा भाई है वह हुआ और वो तालिब है बिल जामियाती यूनिवर्सिटी में और वो यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म है। और कौन हाजा हाजा तिफलू और ये बच्चा तिफलू लजी माँ का और आपके माँ साथ की, ये कौन बच्चा है? माँ की माँ की और आपके साथ ये कौन बच्ची है? बच्चा, आपके साथ ये बच्चा कौन है? किसी खातून से उसने सवाल पूछा है कि आपके साथ ये बच्चा कौन है? कौन है हुआ वो इब्नो अखी हुआ वो इब्नो बेटा है अखी मेरे भाई का ये मेरे वो मेरे भाई का बेटा है। आसमहो इसका नाम क्या है? आसमहो साद इसका नाम साद है। उम्मी का फिल बैतिल आनो क्या आपकी अम्मी अभी घर में है? ला नहीं जहाबत वो गई हैं इलल मुस्तफा नहीं वो हॉस्पिटल गई हैं ठीक है जी। हमने माजी के कुछ हॉस्पिटल की तरफ। चीज़ें पढ़ी थी, एक हमने पढ़ा था जहाबा वो गया, फिर हमने पढ़ा था जहाबतू,
मैं गया, आज हमने पढ़ा जहाबत वो गई। जहाबत का मतलब है वो गई, गई। और जहाबता तुम गए। ठीक है, वो खैर हम इंशाल्लाह बाद में तफसील से पढ़ेंगे ये गर्दाने सारी माजी की बाकी। और इसमें अल्लज़ी मुज़क्कर अल्फाज़ के लिए होता है और अल्लती मुअन्नस के लिए होता है। आगे चलते हैं, तमारीन मशकें, ये जुमले लिखे हुए 9 जुमले, 4 जो है सब आप पढ़ें। जी सर। कैफ हालुका या अभी, आपके वालिद का क्या हाल है? कैफ नहीं, गलत गलत हालुका या गलत अम्मी? गलत। नहीं, ए वालिद, आपका क्या हाल है? वालिद आपका क्या हाल? कैफ हालुका या अभी, ये बजान आपका क्या हाल है? कैफा हालू का या अम्मी, हालू ए की अम्मी जान आपका क्या हालू की? कैफा हालू की, कैफा हालू की या अम्मी, आपके क्या हाल है? ए अम्मी जान, ऐना अपनो इब्नों का या जैनब, आईना, आपका बेटा कहाँ? आईना आपका इब्नों बेटा की, कहाँ है ए जैनब? आईना ऐना अब इब्नों इब्नों की। की, ऐना इब्नों की या ज़ैनब, आपका बेटा कहाँ है ए ज़ैनब? ज़हबा इलल मस्जिदी, वो मस्जिद की तरफ गया है। ऐना बिंटू का या आमिना, आईना बिंतु की। बिंटू की, ऐना बिंटू की या आमिना, आपकी बेटी कहाँ गई है? आपकी बेटी कहाँ है ए आमिना? ज़हबत इलल मदरसा, वो मदरसे गई है। लिमन हाजी साजल जमीला, किसके लिए ये कार खूबसूरत कार है? घड़ी, अहिया लकी साथ घड़ी, किसके लिए ये खूबसूरत घड़ी है? अहिया लकी या फातिमा, क्या ये आपके लिए है ए फातिमा? नाम दियली, जी हाँ ये मेरे लिए जी जनता आगे आप पढ़ें। आहादा कलमुखी सर, कलमुखा आएगा कल ये लड़का? मुकी, कलमुखी और सॉरी कल मुका, क्योंकि आगे मोहम्मद से पूछा जा रहा है सवाल। क्या ये ए जी सर, मोहम्मद वो क्या? लड़का मैंने हाँ कहा ना बिल्कुल, लड़के ना मेरा दिमाग में भी कोई घुमा बस घूम कलम। रही है चक्कर सा। चले तो सर आप रेस्ट के लिए मेरे ख्याल में भी हम रेस्ट बाद में क्या, पढ़ लेंगे। नहीं पढ़े कोई मसला नहीं, अभी एक और क्लास भी है, पढ़े। ओके सर। हाजा कलमुका या मोहम्मद, हाय मोहम्मद, क्या ये आपका कलम है? अल्लाह नहीं, हाजा कलमुका अंता, नहीं ये कलम अंता, ये नई चीज़ है असल में, नहीं ये आपका कलम ये नई चीज़ है। अब अंता। देखें, अगर वो कह देते ना ला हाजा कलमु का, नहीं ये आपका कलम है, मतलब हो जाता वाजे। लेकिन उसने क्या किया, सा लगा दिया अंता, अंता और ताकीद के लिए लगाते, नहीं ये आप ही का कलम है, आप फर्क। हाँ कलम है पर अगर, हाँ ये मतलब ये भी साथ लगाना है तर्जुमे में, या ऐसे आप भी कह सकते हैं कलम? अरबी में ताकीद के लिए ना, वैसे मैं आपसे कहता हूँ कि ये आपका कलम है, ठीक है, इसमें कोई वजन नहीं है, बस सिंपल से हमने आपको सेंटेंस कह दिया कि पेन आपका है। लेकिन मैं आगे से कहूँगा ना ये आप ही का पेन है, इसका ये फ़ायदा होगा कि जो आगे पीछे जोया को और फायजा को पता चल जाएगा कि उन्होंने इस कलम को हाथ नहीं लगाना, क्योंकि ये कलम सिर्फ आपका है। ये थोड़ी सख्ती आ जाती है इसमें, तो ये वही चीज़ है यहाँ पे कि ताकीद के लिए हम कह देते हैं कि ला हाजा कलमु का अंता, नहीं ये आप ही का कलम है और किसी का नहीं है। जी सर। दिल का सियारा तो वो गाड़ी है जमीला तो खूबसूरत, वो खूबसूरत गाड़ी है जमीला तो लती खरज तो आनो, जो अभी अब जो अभी निकली है मिनल मदरसा तिल मदीरो,
वो खूबसूरत दाढ़ी जो स्कूल के प्रिंसिपल अभी लेकर गए नहीं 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 हैं। नहीं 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 दिल का एक सियारतुल जमीला मिनट, वो खूबसूरत गाड़ी अल्लती खरजत जो अभी नि, जो निकली है अभी अल्लती खरजत अलआन जो अभी निकली है अलआन मिनल मदरसती स्कूल से लिल मुदीदी वो हेडमास्टर की है। वो खूबसूरत गाड़ी जो अभी निकली है स्कूल से, वो हेडमास्टर की है या प्रिंसिपल की है। जी अंत मुहंदिस या सैयदी, ऐसे यदि क्या आप इंजीनियर हैं? ए मोहतरम, ला नहीं, अना तभी। ए मोहतरम, क्या ये आप क्या आप इंजीनियर हैं? हे मोहतरम, क्या आप इंजीनियर हैं? ला नहीं, अना तबीब। नहीं, मैं डॉक्टर हूँ। अंता क्या आंती क्या आप तबीबा तो डॉक्टर हैं या सैयदती? ऐ मोहतरमा, क्या आप डॉक्टर हैं? ला नहीं, अना मुदरसा, मैं टीचर हूँ। ठीक है, उस्तानी हूँ, सही है। अच्छा आगे है, इकरा कुल्ला जुमलतिन मिनल जुमलतिल आतिया, वो कह रहा है जो निश्चित जुमले दिए गए हैं इन सब को जुमलों को आप पढ़ें। इकरा अकुल्ला जुमलतिन मिनल जुमलतिल जुमलल आतिया, निश्चित दिए गए सारे जुमलों को आप पढ़ें। सुम्मा इकरा हुआ मर्रा तो उखरा, फिर इनको एक बार और पढ़ें। मर्रा तो उखरा, एक बार और इनको पढ़ें। बादा तगैर अल मुनादी कमा हुआ मौदू फिल मिसाली, फिर इनका वो जो मुनादी है उसको तब्दील करना है जैसा कि मिसाल में वाजह कर दिया गया है। मिसाल में क्या है, आईना कलमों का, या अभी ए वालिद आपका कलम कहाँ है, तो इसको हमने तब्दील कर दिया, इसका जो मुनादी है उसको मुजक्कर से मोनस में कर दिया। आईना कलमों की, या उमी ए अम्मी आपका कलम कहाँ है, तो ये पहले पांच जन्नत आप पढ़ें। आइंदा क्या कलम या मोहम्मद? ऐ मोहम्मद, क्या आपके पास कलम है? आइंदा की कलम या अमीना? आय अमना, क्या आपके पास कलम है? आइना का बेतुका या सैयदी? आय मोहतरम, आपका घर कहाँ है? अना बैतुकी या सैयदती? ऐ मोहतरमा, आपका घर कहाँ है? हाजा दफ्तर लका या अली? आय अली, क्या ये आपका आपकी नोटबुक है? आगे जी आवाज़ आ रही है आपको? जी सर, अभी आई है, पहले चलें ड्रॉप हो गई थी सिग्नल। चलें ठीक है। मन ऐना, मन कौन मिन ऐना? मिन अंता या मिन मिन आईना ऐना अंता या अखी ए भाई आप कहाँ से हो? सर, मेरी आवाज आ रही है? जी आ रही है। ए भाई आप कहाँ से हो? जी सर। अरे भाई, आप कहाँ से हो? मिन ऐना अंती या उक्ती? अरे बहना, आप कहाँ से हो? जी जो ऐना अबू का या खालिद? आपके अबू कहाँ हैं ए खालिद? ऐना अबू की या खदीजा? आपके अबू कहाँ हैं ए खदीजा? अंता मरीजुन या खाली? क्या आप मरीज हैं या बीमार हैं ए मेरे चचा?
मामू, मेरा मेरे ए मेम। मामू अंती मरीजन या खालती, क्या देखिए, आप बीमार नहीं, हैं? जी अब सर, यहाँ पे खाला का जिक्र है तो हम लगाएंगे मरीजा, मर्द के लिए मरीज, औरत के लिए मरीजा। अंतिम मरीजा या खालती, क्या आप बीमार हैं? ए मेरी खाला ऐना बिनतो का या अम्मी, आपकी बेटी कहाँ है? ए मेरे चचा ऐना बिनतो की या अम्मती, आपकी बेटी कहाँ है? ए मेरे फूफो अलकी अखुन या हामिद, क्या आपका भाई है? ए हामिद अलका अखुन लकी, या हामिद, क्या आपका भाई है? ए हामिद अलकी उख्ती या सुआद, क्या आपकी बहन है? ए सुआद और अखुन कहना सुआदा था। इमदादी या अखी। आ लकी अखुन या सुआद, ए सुआद क्या आपका कोई भाई है? अलकी अखुन या सुआद, क्या आपका कोई भाई है? ए सुआद माजा इंदगा या अखी, आपके पास क्या है? ए मेरे भाई माजा इंदगी या उक्ति, आपके पास क्या है? ए मेरी बहन अस्सलामु अलैका या अबी, आप पर सलामती हो। ए अब्बा जान अस्सलामु अलैकी या उम्मी, आप पर सलामती हो। ए अम्मी जान, ठीक है जी। फिर अनिस अल्फाहिल फी कुल्ली मिनल जुमलत आतिया, इनका जो फाइल है उसको हमने चेंज करना है मुजक्कर से मोनस में। खराजा का मतलब है वो निकला, यानी कि मर्द निकला। खराजत वो औरत निकली। माजी के लिए दोनों ये हैं लफ्ज़, माजी के हैं। खराजा मर्द निकला, खराजत औरत निकली, थर्ड पर्सन के लिए ये इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, तो पहले दो जो है सब आप पढ़ें। ذهب المدرس إلى الفصل، جاء تيتشر كلاس كي طرف. ذهبت المدرسة إلى الفصل، مدرسة يعني فيميل تيتشر اپنی کلاس فيميل تيتشر كلاس كي طرف گئی. ذهب أبي إلى المستشفى، میرے ابا جان گئے हॉस्पिटल की तरफ। ज़हबत उम्मी इला मुस्तशफा, मेरी वालिदा हॉस्पिटल हॉस्पिटल की तरफ गई। ठीक है जी। जी जनत, जी सर, जलसा तालिबु फिल फसली, तालिब इल्म क्लास में खड़ा है। बैठा तालिबे इल्म क्लास में जलसा बैठा। बैठा है। जलसत तालिबा फिल फसली, फीमेल तालिबा क्लास में बैठी बैठी माजी के लिए। ठीक है। है। खराजा अखी भाई निकला है मिनल बेटी घर से, भाई घर से निकला है। आगे वो खराजत उक्ति मिनल बेटी, बहन घर से निकली है। ठीक है जी। तआमुल मा यली, वो कह रहे हैं इन पे गौर करें जो नीचे दिया गया है। वो क्या लिखा हुआ है? जलसत अत्तालिबा, वो जलसत तालिबा। तो ये कह रहे हैं कि जब हम असम चीज़ इससे होती है कि जब भी ये जो औरत के लिए है ना माजी वाला, इस पे आपने देखा था कि सुकून थी हर जगह। खरजत जहाबत जलसत, तो इनमें आपने देखा था सुकून था। तो जो वो कहता है जब सुकून के बाद अगर अलिफ लाम हो तो हम उसके नीचे कसरा भी लगा सकते हैं सुकून को हटाकर, जैसे उसने किया है जलस सातित तालिबातु। तो ये भी हम काम कर सकते हैं। इसको खैर छोड़ें, अभी आगे इकराल जुमले लातिया, नीचे दिए गए जुमलों को पढ़ें। तो ये कितने जुमले? चार जुमले। तो पढ़ें जनरल साहब पहले दो। जी सर,
یہ نوجوان کون ہے؟ من الفتى الذي خرج من بيتك الآن، یہ نوجوان من کون ہے جو کا ابھی گھر سے نکلا؟ من بيتك الآن، آپ کے گھر سے، آپ کے گھر سے جو ابھی آپ کے گھر سے نکلا. ٹھیک ہے، یہ نوجوان کون ہے جو ابھی آپ کے گھر سے نکلا؟ ٹھیک ہے سر. ہوا وہ ابن بیٹا ہے امی چچا کا. ٹھیک ہے، وہ میرے چچا کا بیٹا ہے. من الفتاہ، من الفتاہ الذی خرجتی، سر یہ خرجتی لگائیں گے، خرجت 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 من بیت کی، سر بیت کا لکھا ہوا لیکن لڑکی کے لیے، سر یہ لڑکی کے لیے نہیں، اور مرد سے پوچھا جا رہا ہے نا کہ جو نوجوان لڑکی ابھی آپ کے گھر سے نکلی ہے، یعنی کہ محمد جو ہے نا اس سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ یہ جو نوجوان لڑکی آپ کے گھر سے نکلی ہے یہ کون ہے، محمد سے یہ سوال پوچھا گیا. جی جی من بیتی کا الان یا محمد، بیتو کا ہے محمد، بیتو کا الان یا محمد، ہے محمد وہ لڑکی کون ہے جو ابھی آپ کے گھر سے نکلی؟ ہیا وہ بنتو بیٹی ہے خالتی، پھپھو کی یا خالہ کی؟ میری خالہ کی بیٹی ہے. ٹھیک ہے، ایک منٹ سر جی. ہاں، یہ جو ابھی پیچھے ہم نے پڑھا تھا امی اما تھی، تو اس میں چچی کا ذکر نہیں آتا. اما تھی پھپھو ہم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، کہہ سکتے ہیں چچی بھی کہہ سکتے ہیں، چچی بھی کہہ سکتے ہیں، بالکل کہہ سکتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی آگے جو ہے آپ پڑھیں. لمن المفتاح الذي على المكتب، کس کے لیے چابی ہے جو ٹیبل پر ہے؟ هو للمدرس، وہ ٹیچر کے لیے ہے. لمن الساعة، ساعة التي على السرير، یہ گھڑی کس کے لیے ہے جو بیڈ پر ہے؟ لزوجی اختی، یہ میری بہن کے ہسبینڈ کے لیے. ٹھیک ہے جی، آگے اکملا. یہ الذی مذکر الفاظ کے لیے اور التی مونس الفاظ کے لیے. آگے سوال ہے، اکملا جملہ لاتیہ بیودی اسم موصول مناسب التی فی الفراغ. اس میں الذی اور التی کو اس میں موصول کہتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ان کی مدد سے ان کو فل کریں. تو یہ ہیں دس ہیں، تو پہلے پانچ جن زہر صاحب آپ فل کر دیں. الکتاب، الکتاب الذی علی المکتب للمدرس. القلم، القلم الذي في حقيبتي مكسور، سر حقيبتي مؤنث ہوگا نا. القلم الذي في حقيبتي مكسور، حقيبتي مؤنث لفظ ہے لیکن جو قلم ہے مذکر ہے اس لیے الذي لگے گا. القلم الذي في حقيبتي، جی بالکل، جس کی بات ہو رہی ہے. القلم الذي جو ہے وہ قلم کے لیے لگا ہے، تو جس کی بات ہوتی ہے اس کے حساب سے لگاتے ہیں. السيارة التي خرجت من المستشفى، مستشفى الآن للطبيب الجديد. القلب، قلب الذي في الحديقة، حديقة، حديقة مريض، حديقتي مريض. الفتى الذي في الحديقة المريض، الحديقة مريض. الفتى، الفتى الذي خرج من المسجد الآن، آن ابن المؤذن. ٹھیک ہے جی، جی جنت. سر البتہ، بطخ کو کہتے ہیں، بطخ. تلک البتہ الذی تحت الشجرۃ لبنت الفلاح. البیت الجدید، البیت الجدید الذی فی ذلک الشاری للوزیر.
الدرس الذي الدرس الذي بعد هذا الدرس سهل جدا جدا. من الفتاة التي من الفتاة التي التي من الفتاة التي التي جي سر دماغ نہیں لگا سکتی اس کو لام کے ساتھ نہیں ملا سکتی. الفتاة التي نہیں من ال من من الفتاة التي جلست امام المدرسة اسے پڑھنے من الفتاة التي جلست إمام المدرسة هي طالبة من ماليزيا. أتلك الحقيبة التي تحت المكتب لك يا خالد؟ مکمل لا کریں. هي لصديقي محمد. ٹھیک ہے جی. آگے الکلمات الجدیدہ ہے، تین جنت آپ پڑھیں. الأمو سب ملنگ بھی بتانا ہے بالکل. چچا أقول أبي أخو بيوت ہے الأبي اور أبو جان. ہاں ابو کا بھائی، یعنی کہ جو چچا ہوتا ہے وہ ابو کا بھائی ہوتا ہے. آگے سر الخالو مامو أقول أمي أمي کا بھائی سیدی محترم سیدتی محترمہ جی جزا. الخالة أخت الأمي خالة أمي کی بہن سیدی محترم سیدتی محترمہ مستشفی هوسبيتال الولادة مستشفى الولادة. وہی جو آپ نے بتایا تھا نا، کیا لفظ تھا؟ زچی گائنالوجسٹ. ٹھیک ہے، گائنالوجسٹ والی جو وارڈ ہوتی ہے، جو جو بھی ہے اس کو ہم کہتے ہیں مستشفى الولادة. آگے نیا سبق ہے، انشاءاللہ یہ نیکسٹ ٹائم شروع کریں گے. ٹھیک ہے.